अम्बे हर हर हर, अम्बे हर हर हर, अम्बे हर हर हर। माँ माँ माँ, इस शब्द में कितना रस है, ये एक बच्चा ही जान सकता है। बड़े इसका महत्व नहीं समझ सकते। जब एक नन्हा बच्चा अपनी माँ के लिए तड़पता है तो माँ उसके बिना कहाँ रह सकती हैं। माँ दौड़ी चली आती हैं, जहाँ भी हो, कहीं भी हो, दौड़ी चली आती हैं अपने बच्चे को मिलने के लिए, अपने बच्चे को अपनी गोद में लेने के लिए, अपने बच्चे को सदा के लिए अपना लेने के लिए, अपने बच्चे को फिर से वापस अपनी गोद में लेने के लिए। माँ माँ माँ, जादू भरा है इस शब्द के अंदर। माँ की करुणा ही इस जगत को चला रही है। माँ की करुणा के बिना जीव की गति कैसे हो सकती है। जब जीव भर्राई हुई आवाज में माँ को पुकारता है तो माँ से सहन नहीं होता। उनके मन में भी तरंगें उठना शुरू हो जाती हैं, उनसे भी सहन नहीं होता। माँ माँ माँ, बच्चा और माँ एक हो जाते हैं। बच्चा और माँ दो नहीं रहते। बच्चा माँ की गोद में मिल जाता है, माँ की गोद में मिलकर एक हो जाता है। माँ और बच्चे का यह मिलन इतना आनंददायक है कि शब्दों का विषय नहीं है। माँ बच्चे को जगत में हाथ देकर रखती हैं। माँ अपने बच्चों को अपने हाथ से खिलाती हैं, अपने हाथ से पिलाती हैं, अपने हाथ से पहनाती हैं। जहाँ भी ले जाना हो वो खुद लेकर जाती हैं, अपनी गोद में ले जाती हैं। मेरे बच्चे पर कोई अड़चन न आ जाए। बच्चे से कोई भी भूल हो जाए तो माँ को बुरा नहीं लगता। मेरा बच्चा है, बड़ा है तो बुरा लगेगा। बच्चे की भूल माँ को प्यारी लगती है, माँ को आनंद देती है। माँ, मैं भूला हूँ, क्या करूँ। जब मेरे बच्चे भूल भी करते हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता। बड़े भूल करते हैं तो उनको अपने कर्म का भोग भोगना ही पड़ता है। बच्चे तो बच्चे हैं, माँ की गोद में है। बच्चा माँ की गोद में खेल रहा है, उसकी भूल कैसी। माँ की गोद में भी क्या कभी भूल होती है। भूल तो बाहरी जगत में होती है, माँ की गोद में भूल कैसी। माँ की गोद में आनंद ही आनंद है, सुख ही सुख है, शांति ही शांति है, परम आनंद है। हे माँ, तू अपने गुणवाद आप ही गा सकती है। मनुष्य में सामर्थ्य ही कहाँ तुझे जानने का, तेरा भेद जानने का, तेरी लीला जानने का, तेरा खेल समझने का। मनुष्य जान ही कैसे सकता है तेरे खेल को। मनुष्य बुद्धि और शरीर तो तेरे हाथ के यंत्र हैं, तू इनको चला रही है। ये तेरे को कैसे समझ सकते हैं। ये इतना ही तेरे को जान सकते हैं जितना तू इनको जनवाना चाहती है, इससे ज्यादा नहीं। एक अनादि अनंत शक्ति का खेल हो रहा है सभी ओर, सभी दिशाओं में, सभी जगह वो रमी हुई हैं। सब रूपों के अंदर, सब जीवों के अंदर, सब स्थितियों में, सब हालातों में, हर जगह वो ही हैं। उन्हीं का खेल है, एक का खेल है, दूसरे की जगह नहीं है, दूसरा है ही नहीं। एक मैं ही तो सब कुछ हूँ, सब कुछ मेरा खेल है। चारों ओर मैं ही रमी हुई हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। जो मुझे ऐसा जानता है उसका उद्धार हो जाता है। जो मुझे जानने की
पहचानने की कोशिश नहीं करता वो मूर्ख है। वो अहंकार उठाता है, अपने आप को कुछ समझता है। वो नहीं जानता कि वो कुछ भी नहीं है, नहीं जानता सब कुछ मैं हूँ, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। जो कुछ है मैं हूँ, मैं हूँ तो तू नहीं, तू है तो मैं नहीं। ये मेरी वाणी है, मेरी दी हुई है। मैं ही तुम लोगों को हर रोज ये बानी सुनाने आती हूँ इस शरीर के अंदर से। समझो इस बात को, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। जो इस चोले को समझ लेगा उसका उद्धार हो जाएगा। जो नहीं समझेगा वो मूर्ख, पापी, दुष्ट अपनी करनी को भोगेगा। मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। जो कुछ है मैं ही हूँ, मैं ही हूँ। बस मेरे को पहचान लो, मेरे को जान लो, तुम्हारा काम हो जाएगा। मेरे को जाने बिना तुमको सदा भटकना पड़ेगा, इस चोले में भी और आगे भी। मेरे को जानना ही सच्चा ज्ञान है। जो मुझे जान लेता है वो मुझे पा लेता है। मुझे पाने के लिए कुछ करना नहीं है, खाली बच्चा बनना है। बच्चा बनने से ही तुम मुझे पा सकते हो। बच्चा बनने से सब कुछ मिल जाता है। बच्चा बनने से बिगड़ी बात बन जाती है। बच्चा बनने से मैं सब कुछ दे देती हूँ। बच्चा मेरा रूप होता है। बच्चा मुझसे अलग नहीं होता। बच्चा और मैं एक होते हैं। बच्चे में और मुझ में भेद नहीं होता है। बच्चा बनने की कोशिश करो, अपने आप को खत्म कर दो, बच्चा बन जाओ। जब तक अपने आप को कुछ समझते हो तब तक कुछ हाथ नहीं आएगा। अपने आप को समझने वाले को कुछ भी नहीं मिलता। मिलता उसी को है जो अपने आप को भूल जाता है, अपने आप को गंवा देता है। जो मुझे याद करता है, केवल मुझे याद करता है, अपनी माँ को। माँ के सिवाय उसे किसी बात की याद नहीं आती। वो कुछ जानना ही नहीं चाहता, जानकर भी क्या करना है। माँ ही है, हर हालत में, हर हाल में, हर स्थिति में, हर जगह में वो सब कुछ है। माँ को पा लिया तो सब कुछ पा लिया। माँ को पाना आसान नहीं है। माँ को पाने के लिए बच्चा बनने की ज़रूरत है। बच्चा बनना भी आसान नहीं है। बच्चा बनने के लिए अपने आप को गंवाना पड़ता है। अपने आप को गंवाने के लिए मेरी शरण में आना पड़ता है। मुझसे भीख मांगनी पड़ती है। माँ, मैं तेरा हूँ। जब ऐसे जीव मुझसे भीख मांगता है तो मैं उसको सब कुछ दे देती हूँ। फिर मेरे पास देने को है ही क्या। मैं अपने आप को दे देती हूँ। मैं स्वयं ही उसकी हो जाती हूँ। जो मेरे हो जाते हैं मैं उनकी हो जाती हूँ। जो मेरा बच्चा है मैं उसकी माँ हूँ। माँ को पाए बिना किसी का कल्याण नहीं हो सकता, उद्धार नहीं हो सकता। किस में सामर्थ्य है मेरे बच्चे को तकलीफ देने की। मेरे बच्चे सदा मेरी गोद में रहते हैं। कौन उनको तकलीफ दे सकता है। उन पर आंच नहीं आ सकती। जब मैं उनकी रक्षक हूँ, कौन उन पर आंच ला सकता है। मेरे सिवाय जगत में कुछ भी नहीं है। जो कुछ है मैं हूँ, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। मुझे जानने की कोशिश करो। मैं अनाम हूँ, अरूप हूँ, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। ये बानी मेरी लिखाई हुई है, इस बच्चे की नहीं है। नाम इसका होता है, बोलने वाली मैं हूँ। इस भेद को समझो। मैं ही इस शरीर के अंदर से बोलती हूँ।
मुझे बोलने वाला जानो, जो कुछ है मैं हूँ, इस भेद को समझो। मैं ही इस शरीर के अंदर से बोलती हूँ। मुझे बोलने वाला जानो, जो कुछ हूँ, जो कुछ है मैं हूँ, मेरे सिवाय कुछ नहीं है। जो कुछ है मैं हूँ। जो मेरे को पहचान लेता है वो सब कुछ पा लेता है। मेरे को पहचानना ही मेरे को पाना है। मुझे पाने के लिए एक काम करो, अपना अहम गंवाओ। समझो जो कुछ है मैं हूँ। तुम वहाँ नहीं हो। यदि तुम कुछ हो तो मैं नहीं हूँ। मेरे रहने की जगह बनाओ। यदि तुम वहाँ हो तो मेरे रहने की जगह नहीं है। मेरे रहने की जगह वहाँ है, वहीं पर है जहाँ पर जीव नहीं रहता है। मैं वहीं पर अपनी जगह बनाती हूँ जहाँ पर जीव नहीं रहता। मुझे समझने की कोशिश करो। मुझे जानो, पहचानो। अपने आप को मेरे हवाले कर दो मन से। मैं सब कुछ संभाल लूँगी। मेरे पास सब कुछ है, तुम्हारे पास कुछ नहीं है। तुम सब कुछ मेरे पास है, तुम्हारे पास जो कुछ है वो भी मेरा है। इस रूप में और मेरे में भेद मत करो। ये बच्चा और मैं एक हैं। मेरे बच्चे में और मुझ में भेद मत करो। जो इस बच्चे में और मेरे में भेद करेगा वो सब कुछ गंवा देगा। मैं ही सब कुछ हूँ। इस बच्चे को सब कुछ जानो। इस बच्चे में मेरा पूरा रूप समाया हुआ है। मैं इसकी माँ हूँ। मैं इसको चलाती हूँ। मैं इसको बिठाती हूँ। मैं इसको बोलने को लगाती हूँ। मैं ही इसको यहाँ उठाकर लाती हूँ। जो कुछ है मेरा खेल है। मैं और वो एक है, भेद नहीं है। हम दोनों में भेद नहीं है। हम एक हैं, हम दोनों में भेद नहीं है। इस बच्चे में और मुझ में भेद नहीं है। इस बच्चे के खेल को मेरा खेल समझो। इसके खेल में बाधा मत डालो। इसका खेल मेरा खेल है। जो कुछ भी ये कुछ भी नहीं है। मैं ही सब कुछ हूँ। जानो, पहचानो। मैं ही इस रूप से प्रकट हो रही हूँ। मैं ही इस रूप से तुम सबको दर्शन दे रही हूँ। मुझ में और इसमें भेद ही क्या है। जो कुछ है सब कुछ मैं हूँ। सबका मालिक एक। सब कुछ मैं हूँ। मैं हूँ। मैं जीव को नर से नारायण बना सकती हूँ। मैं जीव का उद्धार कर सकती हूँ, बेड़ा पार कर सकती हूँ, यदि वो सच्चे मन से मेरी शरण में आ जाए तो। अब सुनो, जो कुछ मैं कहना चाहती हूँ ध्यान से सुनो। मेरे को पाने के लिए एक ही रास्ता है। मेरे बनो, मेरा बच्चा बन जाओ। जो मेरा नहीं होता है, माया का होता है, मुझे गंवा देता है। वो मूर्ख है, अज्ञानी है। वो समझता नहीं है कि किस लिए मनुष्य चोले में आया है। मेरे को पाने के लिए आया है। मैं नहीं मिली तो उसका इस चोले में आना अकारथ गया। यह जीवन अकारथ चले गया। मैं सब कुछ हूँ, मेरे सिवाय कुछ भी नहीं है। जहाँ मैं नहीं हूँ वहाँ कुछ भी नहीं है। मुझे सब कुछ दे दो, मैं संभाल लूँगी। तुम्हें भी संभाल लूँगी, तुम्हारा सब कुछ संभाल लूँगी। तुमसे संभलेगा नहीं। याद रखो, जब काल आ जाएगा मैं ही तुम्हें बचा सकती हूँ। केवल मैं ही, मेरे सिवाय और कोई नहीं बचा सकता। एक मेरे सिवाय और कुछ है ही नहीं, तो बचाएगा कौन। मुझे जो चाहते हो मैं उनकी हो जाती हूँ। जो माया के पीछे दौड़ते हैं वो मुझे खो देते हैं। फिर मैं उनके हाथ नहीं आती। जन्म जन्मांतर का सौदा हो जाता है। लंबी मंजिल हो जाती है। फिर कब मिलन होगा मैं कह नहीं सकती।
इसलिए इस मौके को गंवाना नहीं। यदि मैंने हाथ पकड़ा है तो पार लगाऊंगी ही, छोड़ूंगी नहीं। यदि भागोगे तो मैं हाथ छोड़ दूंगी। तुमको अपना कर्म आप भोगना पड़ेगा। मैं सबकी माँ हूँ, परंतु जो माँ को छोड़कर अलग रहना चाहता है तो मैं क्या करूँ? मैं भी कहूँगी, जा जन्म मरण की भट्टी में जल, जा मर जा। तू मेरे को नहीं पाना चाहता तो जा मर, जन्म मरण के चक्कर में पड़ा रहे। जा मर जल, ये ही तेरा मुकद्दर होगा। यदि तू मेरा हाथ छोड़ देगा तो मैं ये ही कुछ बताने आई हूँ। जैसा करोगे वैसा पाओगे। जो मेरा हो जाएगा मैं उसकी हो जाऊंगी, जो मेरा बनेगा मैं उसकी बनूंगी। जो मेरा नहीं बनेगा वो अपने कर्म आप भोगेगा। माँ के बनो, माँ ही माँ है, माँ के सिवाय कुछ भी नहीं है। माँ के बिना है ही क्या? माँ के बिना ये जगत थोथा है, बेजान है, निरस है। इसमें रस है ही कहाँ? जो कुछ भी रस है, जो भी आनंद है, वो माँ में है। माँ के अंदर सब कुछ है। माँ के खजाने भरपूर हैं। जितना चाहे कोई ले ले, पर खजाने की जरूरत क्या है? जिसको माँ चाहिए उसको खजाने से क्या मतलब? उसको तो माँ से मतलब है। बच्चों को खजानों से क्या मतलब? खजाने तो दुनिया वालों के लिए हैं। मेरे बच्चों को खजाने नहीं चाहिए। खजाने चाहने वालों को खजाने मुबारक। खजाने तो दुनिया वालों के लिए होते हैं, उनको ही मुबारक हों। मेरे बच्चे तो खजाने नहीं चाहते। यदि मैं देना भी चाहूँ तो नहीं स्वीकार करते। माँ तेरे सिवाय कुछ नहीं चाहिए। बच्चा माँ के सिवाय और क्या चाहेगा? माँ तू ही मेरी माँ है। माँ तू ही मेरी सब कुछ है। माँ तू ही मेरी सर्वस्व है। तू मिल गई तो सब कुछ मिल गया। तू नहीं मिली तो माँ मैं खजाने लेकर क्या करूँगा? बच्चे को खजाने से क्या मतलब है? बच्चे को अपनी माँ चाहिए। माँ के सिवाय कुछ नहीं चाहिए। बच्चा अपनी माँ को मांगता है, अपनी माँ के लिए तड़पता है, अपनी माँ के सिवाय कुछ नहीं चाहता। बच्चे को सदा अपनी माँ की तड़प रहती है। सोते जागते वो माँ के विचार में रहता है, माँ के चिंतन में रहता है। माँ के सिवाय कुछ नहीं चाहता। माँ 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 कह के पुकारता है। मैं भी उसके बगैर नहीं रह पाती। हम दोनों के प्यार को कौन जाने? संसार क्या समझेगा? जिस पर मेरी दया होती है वो ही जान सकता है। जिसको मुझसे ये अनोखा प्यार है, जो यह प्यार करता है, जिसको मेरी दया से यह प्यार मिलता है, वो ही जानता है, दूसरा नहीं समझ सकता। ये मेरी सबसे बड़ी अपार देन है। जब जीव तड़पता है तो मुझसे नहीं रहा जाता। मैं आकर उससे लिपट जाती हूँ, उसकी हो जाती हूँ। आ जा मेरे बच्चे, लिपट जा मेरे से। मुझसे भी तेरे बिना नहीं रहा जाता। माँ माँ करके जब पुकारते हैं तो मेरे से भी सहन नहीं होता। मेरा वात्सल्यमय दुग्ध बहना शुरू हो जाता है। वो अमृत पीता है, शुद्ध अमृत पीता है। वो अमर हो जाता है, फिर उसे कहीं आने जाने की जरूरत नहीं रहती। वो मेरा बन जाता है, मेरा नन्हा मुन्ना बच्चा, जिसके सिवाय मुझे भी कुछ नहीं चाहिए। मुझे भी ऐसे बच्चे चाहिए। ऐसे बच्चों को छोड़कर मैं कहाँ जाऊंगी? संसारी लोगों के पास, जो माया में पड़े रहते हैं, जिनकी आंखों के ऊपर माया की पट्टी बंधी रहती है। वो मुझे कैसे पहचान सकते हैं? कैसे जान सकते हैं? नहीं जान सकते, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। मेरा हो जाने में ही सबसे बड़ी अक्लमंदी है। मैं जिसको चाहती हूँ उनको अपनी गोद में ले लेती हूँ। जो मेरा नहीं बनना चाहता है उसको अलग कर देती हूँ। जा अपने कर्म भोग।
फिर वो माया के पीछे भटकता रहता है, उससे चिपटा रहता है। उसको समझ नहीं आती कि एक दिन ये माया छोड़कर जाना पड़ेगा, फिर क्या हाथ आएगा। मूर्ख अपना जीवन बर्बाद करके चले जाता है। ऐसे ही जीव जो मेरी वाणी की परवाह नहीं करते, एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं, माया में ही फंसे रहते हैं, माया में ही पड़े रहते हैं, माया में ही जीते हैं। माया के सिवाय उनको कुछ दिखता नहीं। उनको मैं बार बार मायावी गर्भ में डालती हूँ। गर्भ में आना अच्छा लगता है। एक बार गर्भ में जाने से कितनी तकलीफ होती है, ये जानोगे तो छठी का दूध याद आ जाएगा। एक गर्भ की तकलीफ ऐसे है जैसे सैकड़ों हजारों बिच्छू एक साथ काट लें। लेकिन ये महामूर्ख माया में लिपटे हुए जीव मेरे चरणों का चरणामृत, मेरे चरणों का परम अमृत पीना नहीं चाहते। वो माया ही चाहते हैं तो माया ही मिलेगी, मैं नहीं मिलूंगी। मुझसे सदा अलग रहेंगे। बस फिर क्या है, ये हैं और जन्म मरण की भट्टी है। आएंगे और जाएंगे, सदा भट्टी में जलते रहेंगे। ये ही मुझे बार बार कहना है। मेरा हाथ छोड़ने से, छुड़ाकर भागने से जीव की अधोगति होती है। वह अपने कर्मों को भोगता है, रोता है, चिल्लाता है, कोई सुनने को नहीं आता। कौन सुनेगा? जगत में मेरे सिवाय है क्या? जब भी कोई सुनता है तो उस रूप से मैं ही सुनती हूँ। जब मैंने ही छोड़ दिया तो कौन सुनेगा? अब अपनी करनी को भुगतो। ये ही मुझे बार बार कहना है। ये ही कहने के लिए मैं बार बार आ रही हूँ। ऐसा न हो जीती बाजी हार जाओ। जीती बाजी मत हारो, इसमें तुम्हारा कल्याण है।